दोस्तों यहाँ पर ये बंद स्लाइम को लेकर उस स्लाइम को घसीटने लगता है और वो देखते ही देखते बड़ा स्लाइम में बदल जाता है। क्या सिर्फ छोटे स्लाइम को इतना घसीटने पर इतना बड़ा स्लाइम बन जाता है या नहीं? इसी चीज को करने के लिए ये लड़का एक स्लाइम को लेकर उसका सेट अप करने लगता है। तो यार वीडियो में काफी ज्यादा मजा आने वाला है, इसलिए वीडियो को पूरा देखना। तो आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो यार, कर दो यार। नई चीज करने के लिए पैसा लगता है, मेहनत लगती है, आप लोगों का प्यार लगता है और आप लोगों का प्यार जाहिर करने का एक ही तरीका है इस वीडियो को लाइक करना। इस वीडियो को लाइक कर दो, फटाफट से 50 मिलियन करते हैं यार। अब छोटी मोटी रिस्क नहीं खेलेंगे ना। जब स्लाइम को काफी देर तक घसीटने के बाद आप देख सकते हैं ये स्लाइम कितना बड़ा हो चुका है। वैसे आपका नाम क्या है?